सभी को ओम हरि नमो नमः, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय श्री राम। सभी सोच रहे होंगे कि पहले ये शब्द क्यों बोले जाते हैं। शब्द इसलिए बोले जाते हैं, ईश्वर को, गुरु को, भगवान को आगे लेके चलें तो सारे काम आसान हो जाते हैं। इसलिए ये बोले जाते हैं। खाना खाओ, पानी पियो, घर से बाहर जाओ तो ईश्वर का नाम लेके जाओ, क्योंकि ईश्वर आपके साथ है। और ईश्वर ने संसार में बहुत ऐसी चीज़ें बनाई जो प्रकृति के द्वारा ही जड़ी बूटी बनाई, और जड़ी बूटियों से आयुर्वेद दवा का प्रयोग होने शुरू हो गया। और आज इस युग में जो भी आयुर्वेद का सहारा लेता है, मैं कहता हूँ उसका जीवन बदल जाता है। हमारी कंपनी MDP मल्टी सर्विसेज प्राइवेट लिमिटेड ने एक ऐसा प्रोडक्ट चुना है जो आपके घर घर में वो पौधा लगा हुआ है। और उस घर घर में पौधा लगा हुआ है, किस लिए लगा हुआ है? उसकी हर चीज काम आती है। कभी देखा होगा, और वो पौधा आप सोच रहे होंगे कि वो पौधा ऐसा कौन सा है जो घर घर में लगा है। वो पौधा सब लोग जानते हैं, और वो पौधा ही नहीं है, वो जीवन दान देता है। क्योंकि हमारे इस संसार में दो ही ऐसे पौधे हैं जो, उसका नाम है तुलसी, दूसरा नाम है पीपल। ये दो पौधे हैं